5 साल तक और चलेगा R22। R22 गैस। हाँ, 290 तो आ गया उसके जगह पे। 290 बहुत पुराना गैस है, लेकिन गोदरेज का बहुत पुराना मॉडल। बहुत पुराना मॉडल है, लेकिन उसको फिर से ले आया। लेकिन ड्रम छोटा है। हाँ, 8 लीटर। ठीक है, स्पिन भी कर दें। हम्म। कपड़ा भारी हो गया ना। अब आना होगा तो आएगा साउंड। ऐसा थोड़ी ना, मशीन में चलते चलते सिक्का भी बैठ जाता है। नहीं खुलता क्या है उसके अंदर, जब नट डालता है ना आदमी, फिचिंग नट, उसमें ये गोल टाइप का होता है। हाँ। हाँ तो वो पकड़ लेता है तो थोड़ा मुश्किल से खुलता, खुलता ही है लेकिन वही मुश्किल से खुलता है। वही सब होता है। डाउट वही है कि सिक्का